अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। भाई लास्ट टाइम जो बजरीस के बच्चे लेके आया था उनको क्या किया कि जो केज है उसको निकाल के अपने पास ये मास्टर केज मौजूद था, इस केज के अंदर एडजस्ट किया। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, काफ़ी ज़्यादा आराम से बैठे हैं, स्टिक वगैरह मैंने लगा दिए हैं तो एडजस्ट हो गए माशाल्लाह, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। अब जैसे जैसे ये बड़े होंगे उस वैसे वैसे इनकी पेयरिंग करके अपने डिफरेंट केजों के अंदर शिफ्ट करना स्टार्ट कर दूँगा। माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, ये देखें। अच्छा, ये चीज़ बहुत अच्छी है। फ़िलहाल अभी डर नहीं रहे क्योंकि थोड़े बच्चे हैं इस वजह से, तो इतना ज़्यादा ये डरते नहीं हैं। तो चलते हैं भाई, साथ ही साथ चेक कर लेते हैं। भाई हमारे पास जो डव का बेबी था माशाल्लाह वो बकेट से बाहर भी आ गया और अभी ख़ुद ही नीचे मौजूद था, वो वहाँ से जंप करके ख़ुद ही ऊपर बैठा है। ये बहुत अच्छी बात है इसके लिए कि ये माशाल्लाह एक्टिव है, ख़ुद गिरा नहीं है बल्कि गिरने के बाद ऊपर ख़ुद स्टिक पे आके बैठ गया है। और उसके साथ एक और काम करते हैं भाई, माशाल्लाह ये वाले भी इस तरह मुतमईन होकर बैठे हैं। माशाल्लाह इसी तरह बैठे रहें, ज़्यादा डिस्टर्ब वगैरह ना करें एक दूसरे को। अच्छा भाई, लास्ट टाइम आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था कि कॉकटेल के बॉक्स के अंदर एक अंडा मौजूद था और वो कंफर्म नहीं था फर्टाइल था या अनफर्टाइल। तो आज उनको भी चेक कर लेते हैं कि भाई अगर वो अनफर्टाइल है तो उसको निकाल देंगे, क्योंकि बार बार जाके वो बैठने पे लगी हुई है, ये इसके लिए भी अच्छा नहीं है ज़्यादा। तो बॉक्स खोल के चेक करते हैं भाई क्या बना उसका। तो भाई एक ही अंडा है, वो यहाँ वहाँ घूमने पे लगा हुआ था। एक ही अंडा था लास्ट टाइम भी, तो यार लग तो नहीं रहा, क्योंकि अगर होता तो अभी तक इसमें से कुछ ना कुछ रिज़ल्ट बाहर आ जाता है। तो इसको निकाल के चेक कर लेते हैं कि भाई इसका क्या रिज़ल्ट है, इसके अंदर फर्टाइल हुआ भी है या नहीं हुआ। तो टॉर्च मार के चेक कर लेते हैं भाई। बॉक्स को अच्छी तरह बंद कर लूँगा क्योंकि लास्ट टाइम भी बॉक्स में से निकल के भाग गया था एक यहाँ से। टॉर्च माशाल्लाह काफ़ी अच्छी काम करी है। टॉर्च मुझे बहुत पसंद है, इतनी ज़्यादा लाइट के अंदर भी आप इजीली चेक कर सकते हैं अंडे को। तो भाई पहली ही टॉर्च को मारने के बाद ही लग रहा है कि इसके अंदर नहीं है कुछ भी, ये ख़राब हो चुका है। चलें कोई बात नहीं, गर्मियाँ इतनी ज़्यादा है तो ख़राब होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं एग वगैरह, क्योंकि सही तरीके से बैठ नहीं पा रही होती है, जो भी प्रिंटर वगैरह होता है तो वो डिस्टर्ब होता है। तो फ़िलहाल यहाँ पे इसको रहने देते हैं और उम्मीद करते हैं कि जो अगला क्लच होगा उसमें से इसका एक और जो है वो बेबी निकलेगा। तो दुआ कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी तो लाजमी लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।